बैटरी चेंज करने के लिए इंडिकेटर खोलने की जरूरत नहीं। यहाँ पे एक बैटरी का कैप रहेगा, ब्रैकेट, वो ब्रैकेट सीधा डायरेक्टली खोल दो। ब्रैकेट निकालने के बाद यहाँ पे एक बैटरी लगा होगा, वो यहाँ पे बैटरी निकाल दो। बैटरी का कवर निकालने के बाद यहाँ पे पॉजिटिव निगेटिव टर्मिनल है, उसको डिसोल्डर कर दो। कनेक्शन निकालने के बाद बैटरी को हटा दो और नया बैटरी लो। नया बैटरी लेने के बाद यहाँ पे उसका पॉजिटिव टर्मिनल के लिए रेड वायर और नेगेटिव टर्मिनल के लिए ब्लैक वायर यहाँ पे कनेक्ट कर दो। जैसे बैटरी निकाला था वैसे ही डायरेक्टली बैटरी उसके अंदर लगा दो और ऊपर से ब्रैकेट लगा दो।